हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रीडम फ्रॉम हॉस्पिटल डॉक्टर दरवेश की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। दोस्तों, मैं डॉक्टर दरवेश आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube चैनल फ्रीडम फ्रॉम हॉस्पिटल में। हम प्रयास करते हैं कि आप तक कुछ ऐसी जानकारी दे सकें जो टेक्निकली आपको हेल्प करे, आपको दवाई से बचाए, आपको अस्पताल से बचाए और एक अच्छी ज़िंदगी आपको नसीब हो सके। दोस्तों, इसके लिए हमको सबको मिलकर प्रयास करनी चाहिए, जिस प्रयास के स्वरूप आज हम आपके सामने एक वीडियो ऐसे बना रहे हैं जिसमें आप समझोगे कि अगर आपको रीढ़ की हड्डी में कोई भी समस्या होती है, यानी स्पाइन में कोई प्रॉब्लम होती है, उससे कितनी सारी कॉम्प्लिकेशन स्टार्ट हो जाता है और इंसान का ज़िंदगी जो है कम से कम इतना नीचे चला जाता है कि वो सोचता है उससे निकलने के लिए, बार बार प्रयास करता है, अलग अलग डॉक्टर के पास जाता है, अलग अलग तरीके से मेडिकेटेड अपने आप को करवाता है, मगर फ़ायदा कुछ नहीं होता है। कई बार ऐसे परिस्थिति में इंसान पहुंचता है जहां दवाई भी नहीं काम करता है, पेन किलर भी नहीं काम करता है। तो ऐसे समस्या से बचने के लिए और अपने किडनी को बचाने के लिए, उसके साथ साथ स्पाइन को कैसे हम लोग रिहेबिलिटेट कर सकते हैं, इसका जानकारी मैं आपको देता हूं। हमारे साथ हैं वर्मा सर हैं, जो ग्रेटर नोएडा से हैं मेरे ख्याल में। हाँ सर, ग्रेटर नोएडा है ना, ग्रेटर नोएडा से हैं। और सर लगभग 1 महीने से मेरे से ट्रीटमेंट ले रहे हैं। यहाँ न्यू लाइफ कैसे आए और उनको क्या समस्या थी, यहाँ पे कैसे वो चीज़ें डायग्नोस हुआ और इस पूरा 4 हफ्ते का इलाज से उन्हें क्या मिला, ये पहले उनसे जानते हैं। फिर मैं आपको बताऊंगा टेक्निकली कैसे आप अपने आप को हेल्दी रख सकते हो, अच्छा स्पाइन रख सकते हो, और अगर समस्या ज़्यादा होती है तो उसका सही ढंग से उपचार दोस्तों कैसे कर सकते हो। नमस्कार। नमस्कार, मैं आर के वर्मा। मैं करीब 1 महीना मुझे हो गया यहाँ आए हुए। मेरे दामाद के एक मित्र थे जिन्होंने यहाँ ट्रीटमेंट करवाया था और बिल्कुल परफेक्टली ठीक हो गए थे। उसके पश्चात मुझे मालूम पड़ा, और मुझे कई सालों से एक लो बैक पेन की तकलीफ़ थी और उस कभी कभी घुटनों में और सर्वाइकल का पेन भी होता था। मैं अभी डॉक्टर साहब के पास 1 महीने पहले आया और इन्होंने मेरा पूरा एमआरआई करके बारीकी से चेक किया और बहुत मेटिकुलसली पूरा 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 प्लान किया मेरा रिहेबिलिटेशन। और उसमें स्टेप बाय स्टेप इन्होंने मेरे कमर, सर्वाइकल, घुटने और एड़ी, एंकल तक पूरा इलाज करवाया और 1 महीने बाद मैं पूरी तरह क्योर होके परफेक्ट तरीके से वापस जा रहा हूँ। थैंक यू। सर, सबसे जो ज़्यादा आपने अपने जीवन में कई अस्पताल, कई डॉक्टरों को भी देखे होंगे, अलग अलग मेडिको लोगों को भी देखे होंगे, तो यहाँ न्यू लाइफ पेन क्लिनिक में मेरे साथ आप जब मिले और धीरे धीरे हम लोग स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते गए, यहाँ इस क्लिनिक में आपको क्या खास चीज़ लगा जो आपके जीवन में बाकी जगहों पे, चाहे अपने लिए या किसी और के लिए गए हैं, वो चीज़ आपको नहीं मिला है, वो सिस्टम और वो जो क्या वो भावना है, वो थोड़ा बताइए। सबसे पहले तो यहाँ एक बहुत ही पॉजिटिव माहौल मिलता है, एनर्जी मिलती है और लगता है कुछ हो जाएगा। जब आदमी हॉस्पिटल्स के चक्कर मार लेता है जहाँ उनको लास्ट ऑल्टरनेटिव ये बता दिया जाता है कि अब आपका सिर्फ सर्जरी ही एक बाकी है जो आपका इलाज कर सकता है, तो दुखी आदमी जब यहाँ आता है, सबसे पहले इतना एक खुशनुमा और इतना एक पॉजिटिव एटमॉस्फेयर यहाँ मिलता है जिससे आधी बीमारी तो वैसे ही ठीक हो जाती है। उसके बाद जिस तरीके से डॉक्टर साहब 1-to-1 केस हैंडल करते हैं, मतलब ऐसा कोई जनरलाइज ट्रीटमेंट नहीं है, एक पेशेंट टू पेशेंट वेरी करता है। पेशेंट टू पेशेंट ट्रीटमेंट है, पेशेंट टू पेशेंट उसका क्योर है, और पूरा फुल टाइम, फुल एनर्जी, पूरी टीम वर्क इतना अच्छा है यहाँ पर कि एक अलग ही माहौल मिलता है। लगता नहीं ये हॉस्पिटल है। और 1 महीना कैसे बीत गया, ये यहाँ के एक माहौल का द्योतक है कि कितना अच्छा माहौल था और आदमी कैसे आया था और कैसे आया था और हंसता जाता है। ये इनका एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। मैं चाहूँगा कि इसी तरह इलाज करते रहें और लोगों को ठीक करते रहें। थैंक यू वेरी मच सर। तो मैं थोड़ा से टेक्निकल जानकारी अब देना आप लोग को शुरू करता हूं। दोस्तों, पहली बात है, अगर आपको रीढ़ की हड्डी में किसी भी तरीके का समस्या होता है, अगर वो डायग्नोस हो गया है तो अच्छी बात है। अगर डायग्नोस नहीं हो पा रहा है, आपके शोल्डर में पेन जा रहा है, आपके हाथ में आ रहा है, उंगलियों में आ रहा है, एल्बो पे आ रहा है,
रिस्ट में आ रहा है, या पैरों में यहाँ हिप होते हुए नीचे जा रहा है, थाइज में जा रहा है, काफ मसल्स में जा रहा है, टो में नमनेस आ रही है, चींटी रंगने के जैसे लग रही है, जलन हो रही है, आपको गद्दे में चलने के जैसे फीलिंग्स हो रही है, ये सारी समस्या अगर है दोस्तों, आप जान लीजिए आपका जो नर्व है वो कहीं ना कहीं कंप्रेस्ड हो रही है, चाहे नीचे का नर्व हो चाहे ऊपर का हो। ऊपर होगा सर्वाइकल इलाके में तो आपके शोल्डर में आएगा, हाथों में आएगा, उंगलियों में आएगा। कई बार माइग्रेन पेशेंट को भी हमने एमआरआई करके देखे हैं कि उनको सीवियर सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस डिटेक्ट हुआ है। उसके साथ साथ हमने देखे हैं हार्ट के लिए भी लोग अगर परेशान हैं कि हमें हार्ट हमको दर्द कर रहा है, ये गैस्ट्राइटिस हो रही है, वो कई बार इसमें स्पाज्मेटिक मोड जैसे आ गया है, ऐसे महसूस हो रही है। कई लोग अपने अपने तरीके से शेयर करते हैं। तब भी 50% चांस है कि दोस्तों आपका अगर हार्ट का डॉक्टर यानी कार्डियोलॉजिस्ट अगर ओके कर दिया कि आपका सब चीज़ नॉर्मल है, ईसीजी को टीएमटी वगैरह होके आप जान लिए कि नहीं सब बढ़िया है, तो ज़रूर आप अपने सर्वाइकल का एमआरआई कराएं और उसमें आप पाओगे कहीं ना कोई डिफेक्ट है, तो उसका इलाज हमारे पास दोस्तों है। मगर आप घर में क्या क्या करना चाहिए कई वीडियो में मैं ऑलरेडी बताया हूँ, मगर आज जो हम सार के लिए किए वो प्लानिंग ऐसे था कि हम इसमें फिजियोथेरापी, एक्यूवेव थेरापी, सीट्स थेरापी, काइनेसोलॉजी टेपिंग थेरापी, हल्का सा मैनुअल थेरापी और आगे चल के एक्सरसाइज थेरापी, उसके साथ साथ क्या क्या नहीं खाएगा आदमी जिससे हमारा दर्द एग्रावेट होने का चांसेस है, इन्फ्लामेटेड कंडीशन में जाने का चांसेस है, वो सारे चीज़ें दोस्तों हमने अवॉइड करते हैं और आपको भी मजबूर करेंगे कि आप अवॉइड करिए, तभी जाके कोई रास्ता बनेगा, क्योंकि सिस्टम में आना ही पड़ेगा। फिर भी ये बताना चाहूँगा कि आप घर में हो तो क्या करनी चाहिए। अगर आपके पास एक रेड मार्कर है तो आप इस तरीके से सर्वाइकल का जो एरिया है इसमें एक लाइन ज़रूर खींचें, यहाँ से यहाँ तक, और इसी तरीके से इंडेक्स में यहाँ से यहाँ तक, उसी तरीके से इस हाथ में भी यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से लेकर यहाँ तक। इस पे करना क्या है, ये रेड लाइन डाल के आपको छोड़ देना है और बीच बीच में आपको इसको स्टिमुलेट करनी है, इसी लाइन के ऊपर ही आपको जानी है। रेड कलर हमेशा दोस्तों दर्द को प्रिवेंट करता है, दर्दनाशक होता है रेड कलर। इस तरीके से आपको दबानी है, इस तरीके से, उसी तरीके से इसको भी। बहुत इजी मेथड है मगर रिजल्ट दोस्तों आएगा तय है। इसके साथ साथ जो एक्सरसाइज का फार्मूला बताया हूँ वो करो, और अगर ज़्यादा प्रॉब्लम है तो कंसल्ट करो। अगर कम से कम समस्या है, ये प्रयास से आपको फ़ायदा होगा। किताब वगैरह मेरी लेके भी उससे भी आप फॉलो कर सकते हो अमेजन से, माई हेल्थ इन माई हैंड। और 10th ग्लोबल प्रोग्राम जो है वो भी हम लोग रखे हैं अभी 24, 25 एंड 26। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग आके पार्टिसिपेट करें और एक्यूप्रेशर को सीखो, जानो, अपनी भी केयर करो, अपने फैमिली का भी केयर करो। उसके साथ साथ आप चाहो तो इसमें थोड़ा एक स्टेप आगे जाके क्लिनिकल प्रैक्टिस के लिए भी उतरोगे। हम लोग आपका रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह अरेंजमेंट करवा देंगे, आप अपना क्लिनिक भी दोस्तों कर सकते हो। मगर उसके लिए आपको पढ़ना होगा और एक इसको कैरियर के तरह आपको सोचना पड़ेगा। जो लोग यंग हो वो लोग भी इस तरफ आइए, और जो लोग रिटायर्ड हो गए हैं, जिनका अभी कुछ काम नहीं है, सोसाइटी के लिए अगर कुछ करना चाहते हैं तो अपने हाथ में जो विद्या छुपी हुई है, शक्ति छुपी हुई है, उसको सीखें, जानें और लोगों के लिए अप्लाई करें। इससे अच्छा समाज सेवा कुछ नहीं हो सकती। दोस्तों इसके साथ साथ मैं आपको ये जानकारी देना चाहूँगा कि अपने खान पीन पे जरूर ध्यान रखें। ठंडी चीज़ें और खट्टी चीज़ें अवॉइड करें। अगर आपको दर्द है तो आप घर में भी आधा प्रॉब्लम यहीं पे सॉल्व हो जाएगी। उसके साथ साथ अपना डाइट पे परहेज कर लिए, अपना एक पूरा रूटीन योगिक एक्सरसाइज का, मॉर्निंग वॉक का, ये सब पे ध्यान दो। साथ साथ आपको जिसको स्नोरिंग का खास करके प्रॉब्लम है दोस्तों, जिनको स्लीप अपनिया का प्रॉब्लम है, उनके लिए मैं बताना चाहूँगा। आज सुबह एक पेशेंट को मैंने बताया था कि अगर आप रात में नींद सही नहीं ले पा रहे हो तो आपका रिपेयरिंग शरीर ऑटो प्रोसेस में नहीं होगा, नेचर नहीं कर पाएगा, और तो आप दिन भर परेशान और रहोगे, थकान रहेगी और उसी से धीरे धीरे दोस्तों दर्द भी आएगी और ब्लड प्रेशर भी बढ़ेगी। तो आपको क्या करनी चाहिए, स्नोरिंग का मेरी 2 वीडियो है उसको देखो। आज जो मैंने आपको टिप्स दे रहा हूँ ये टाइम टेस्टेड है। रात में सरसों का तेल, उसमें आप थोड़ा सा लहसुन डालिए और एक दो काली मिर्च डाल के अच्छे से उबाल लो। उस पानी जो ऑयल बन गया उसको छान लीजिए, छान के हाथ से, अपने हाथ से ही ले लीजिए, और यहाँ जो ये वाला हिस्सा है
जो ये जिसका स्नोरिंग वगैरह होता है, इस जगह बड़ा फूला हुआ होता है। तो इसमें मसाज आपको करनी है दोस्तों, इस तरीके से मसाज करनी है, इस तरीके से मसाज करनी है। तो ए वाली एरिया और ए वाला एरिया, ये सबको अगर गर्दन का भाग और गले की भाग को अगर अच्छे से मसाज करते हो इस तरीके से, मैं दिखाना चाहूँगा ए वाले हिस्से में। तो सरसों का तेल, लहसुन और काली मिर्च, इसको उबाल के इसकी मसाज करके रात में सोना है। तो दोस्तों रात में बढ़िया नींद होगी। मैं तो कहता हूँ रात में इसको अगर 21 दिन आप आदत डाल देते हो, स्नोरिंग प्रॉब्लम बहुत कम हो जाएगा। अगर पेट आपका बड़ा है तो धीरे धीरे जो ब्रीदिंग एक्सरसाइज का टेक्निक बताया हूँ उसको भी आप करिए, उससे आपका पेट भी दोस्तों कम होगा। लाइट फूड लीजिए, 6 से 7 बजे के बीच में आपका डिनर कंप्लीट हो जानी चाहिए। और वॉक करिए, उसके बाद आराम से 2-3 किलोमीटर चलिए, आइए यहाँ पे मसाज करिए सरसों तेल की, देन आफ्टर 1 गिलास गुनगुना पानी पी के सो जाइए। दोस्तों 1 महीने के अंदर बेस्ट रिजल्ट आपको मिलेगा। तो सर्वाइकल के बारे में भी हमने डिस्कशंस कर लिए, स्पाइन के बारे में, उसके साथ साथ स्नोरिंग के बारे में एक टिप्स आपको मैंने आज दे दिया। इसको दोस्तों फॉलो करो, आपको रिजल्ट आना तय है। इसी बात के साथ आज का इस एपिसोड को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। और इसी बात के साथ एक पौधा अपने जीवन में जरूर लगाओ, जो मैं हमेशा बोलता हूँ। और अपनी माँ का ख्याल रखें, चाहे जो पैदा की है और जिस मिट्टी में हम पैदा हुए हैं। यानी भारत माता की जय, जय हिंद उद्घोष के साथ इस एपिसोड को दोस्तों यहीं पे समाप्त करते हैं। थैंक यू वेरी मच।